प्रकृति ने इसे बनाया है संतुलन के लिए। यह ज्वेल बीटल जेवेल बीटल बप्रेस्टिडी कहलाता है। इसका चमकदार शरीर दुश्मनों को भ्रमित करता है और धूप से बचाव करता है। यह इंसानों के लिए जहरीला नहीं होता और आमतौर पर लकड़ी, पेड़ों की छाल या पत्तियों पर पाया जाता है। कुछ प्रजातियां पौधों को नुकसान पहुंचाती हैं, लेकिन प्रकृति में यह संग और पुनर्चक्रण की अहम कड़ी है। यह छोटा जीव सिखाता है प्रकृति चुप रहती है, मगर उसकी हर रचना बोलती है। सुनने वाले हम हों।